बच्चों की मौत के चलते कोल्ड ड्रिफ सहित उससे मिलते जुलते कफ सिरप की बिक्री, वितरण और भंडारण पर दिल्ली में पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके साथ ही कफ सिरप निर्माताओं के लिए डीजी जांच अनिवार्य कर दी गई है। थोक और फुटकर विक्रेताओं रिटेलर्स को 24 घंटे में स्टॉक डिटेल्स जमा करने का आदेश दिया गया है। सरकार के निर्देश पर दिल्ली औषधि नियंत्रण विभाग ने आदेश किया है। इसके साथ ही आपूर्तिकर्ताओं सहित थोक और फुटकर विक्रेताओं के यहां 6 से 10 अक्टूबर तक सर्वे अभियान शुरू किया है। ड्रग इंस्पेक्टर, स्थानीय प्रशासन और पुलिस अधिकारियों की 20 से अधिक टीम थोक व फुटकर दवा दुकानों की जांच कर संदिग्ध कफ सिरप को चिन्हित करने में जुटी है, जो बाजार या गोदामों में पहले से मौजूद हैं। सर्वे की रिपोर्ट स्वास्थ्य मंत्री और मुख्य सचिव को सौंपी जानी है। दिल्ली सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि यह प्रतिबंध सार्वजनिक स्वास्थ्य की रक्षा के लिए है। किसी भी परिस्थिति में विषाक्त सिरप को बाजार में नहीं आने दिया जाएगा। दिल्ली औषधि नियंत्रण विभाग ये कदम मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 11 बच्चों की मौत के बाद उठाया है। बताया गया कि तमिलनाडु की श्रीसेन फार्मास्यूटिकल्स के सिरप में डायथिलीन ग्लाइकोल (DEG) की मात्रा 46.28% पाई गई, जो स्वास्थ्य के नुकसानदायक है।